आज मैं घर पर आराम कर रहा था। मेरा वफादार कुत्ता जैक भी मेरे पास ही बैठा था। तभी अचानक मैंने देखा कि मेरे घर पर बहुत सारे बंदर आ गए हैं। जैक तुरंत सतर्क हो गया। उसकी नजरें बंदरों पर टिक गईं। मैंने उन्हें भगाने की कोशिश की क्योंकि वे घर के सामान को नुकसान पहुंचा रहे थे। लेकिन बंदर तो बहुत शरारती होते हैं। कभी इधर भागते, कभी उधर कूदते और ऊपर चढ़कर पूरी तबाही मचा रहे थे। जैक जोर जोर से भौंकने लगा और बंदरों के पीछे दौड़ने लगा। तभी मेरा एक दोस्त भी आ गया। काफी देर तक ये सब चलता रहा। आखिरकार बंदर धीरे धीरे वहां से भाग गए। हम दोनों ने मिलकर और जैक की मदद से बंदरों को भगाने की कोशिश की। मैं थक चुका था, लेकिन जैक अभी भी चौकन्ना खड़ा था, जैसे घर की सुरक्षा उसी की जिम्मेदारी हो। इसके बाद हम शाम को खेतों की ओर घूमने निकल गए। मैं और जैक अपने मालिक के साथ खेतों में धीरे धीरे टहलने लगे। धीरे धीरे शाम ढलने लगी। आसमान नारंगी रंग का हो गया। दूर अंधेरे में कुछ गाड़ियां चलती हुई दिखाई दे रही थीं। जब रात होने लगी तो हम सब वापस अपने घर लौट आए।